Okay guys, in this session we discuss about the cell EMF and internal resistance. Okay, as we discussed in a previous session, if you consider thus any current passing through the any conductor, then some energy is converted into heat. So if you want a steady current in the circuit, then you must be supplied some external energy, okay, by the any external agency. So the, here this external agency is nothing, that is a cell. Matlab cell jo hai wo jitni bhi energy loss hoti utni energy wo externally supply karega. So this current flow through the circuit is constant, it's steady, okay. So how we understand this cell? What is this main function of cell? To maintain the steady current in circuit. Okay, that is called a miss. That is the main function of a cell. Now, what is the EMF? Second term, what is the EMF? If you consider any cell, let's consider. Suppose this is the one cell, you consider this type of situation. Okay. If you consider the any cell like this, then what happened in this cell? This is called electrolyte. Electrolyte, and these two are the electrodes. Consider this first electrode is a positive electrode P, and second electrode is a negative electrode N. When the cell is in open circuit, okay. So the potential difference between two terminal. So EMF is what? Potential difference between two terminal of cell in open circuit. This is called a EMF. EMF means electromotive force. Actually, the name is electromotive force, but don't be confused here. Okay, its name is electromotive force. Otherwise, it is not a force. It's actually potential difference. EMF is electromotive force, and it is a potential difference, not a force, you must be remembered. Okay, so electromotive force is what? Potential difference between the two terminal of a cell. Matlab aap maan lo ki first terminal positive N, P and N hai, to us dono ke beech ka potential difference. But kaun si condition? When the cell or battery is in open circuit. So let's you understand what is the meaning of this one. So you just connect the one रेजिस्टेंस लाइक दिस. आपने रेजिस्टेंस ऐसे कनेक्ट किया, ओके. नाउ यू जस्ट ब्रेक द सर्किट फ्रॉम हियर, यू ब्रेक द सर्किट फ्रॉम हियर, दैट इज कॉल्ड ओपन सर्किट. इसको हम क्या बोलते हैं? ओपन सर्किट. सो इन ओपन सर्किट करंट डज नॉट फ्लो थ्रू द सेल. When the current does not flow through the cell, at that time, whatever the potential difference between the two terminal called a EMF. Okay. So in this situation, when you consider the EMF, in case open circuit, current through the battery is what? Zero. Current through the cell is always zero. At that time, you find the potential difference. We call it as EMF. Let's see how to find the EMF in this situation. So what is actually EMF? So EMF generally denoted by epsilon. EMF is denoted by epsilon. So epsilon is equal to Vp minus Vn. Okay, iska potential aap maan lo V plus hai, iska potential maan lo V minus hai. ठीक है, नेगेटिव है तो V माइनस, पॉजिटिव है तो V प्लस. तो यहां पे दोनों ही वैल्यू रखो तो Vp माइनस हो रहे माइनस वी माइनस. सो ई एम एफ क्या हो जाएगा? वी पी माइनस माइनस प्लस. मतलब यहाँ पे जो भी आप हमने साइन रखी है, मतलब ए इक्वेशन जब भी आप यूज करोगे तो साइन रखनी है. ठीक है, तो एप्सिलॉन इज इक्वल टू वी पी माइनस माइनस प्लस वी माइनस. दिस इज द ई एम एफ, दिस इज ई एम एफ, एंड इट इज ऑलवेज ग्रेटर देन जीरो. वॉट इज ई एम एफ? ऑलवेज ग्रेटर देन जीरो. तो ए ई एम एफ आप इस तरह से डिराइव कर सकते हो. ठीक है, नाउ द थर्ड वन, इंटरनल रेजिस्टेंस. जनरली इंटरनल रेजिस्टेंस इज डिनोटेड बाय स्मॉल आर. द रेजिस्टेंस ऑफर्ड बाय द केमिकल कंपोजिशन, द रेजिस्टेंस ऑफर्ड बाय द केमिकल कंपोजिशन. केमिकल कंपोजिशन मतलब यहां पे आप इलेक्ट्रोलाइट ले लो, इलेक्ट्रोलाइट, दैट्स कॉल्ड इंटरनल रेजिस्टेंस. दिस इज कॉल्ड
इंटरनल रेजिस्टेंस, अब इसको इंटरनल रेजिस्टेंस बोल सकते हो, मतलब कि जब करंट यहाँ से फ्लो होने वाला है, ऐसा मान लो कि यहाँ से करंट फ्लो हो रहा है, तो आप दो पॉइंट्स ले लो यहाँ पे, कंसीडर दिस पॉइंट इज ए एंड दिस पॉइंट इज बी, व्हेन द करंट इज फ्लो फ्रॉम ए टू बी, अगर यहाँ से कोई करंट फ्लो हुआ तो फिर वो जो यहाँ पे इलेक्ट्रोलाइट प्रेजेंट है उसके अपोजिट वो पास होगा, मतलब यहाँ पे उसको कुछ रेजिस्टेंस का अपोज करना, मतलब करंट फ्लो हुआ तो फिर चार्ज भी कुछ फ्लो होगा। सो व्हेन द डेल्टा क्यू चार्ज इज फ्लो फ्रॉम बी टू ए, सो एट दैट टाइम सम रेजिस्टेंस विच इज ऑफर्ड, विच इज गिवन, विच इज प्रोवाइड बाय दिस इलेक्ट्रोलाइट, बाय दिस केमिकल कंपोजिशन, दैट्स कॉल्ड इंटरनल रेजिस्टेंस। इसको हम क्या बोलते हैं, इंटरनल रेजिस्टेंस। इसका सिंबल कौन सा है, स्मॉल आर, जनरली इंटरनल रेजिस्टेंस डिनोटेड बाय द स्मॉल आर। ओके, एंड लेट्स वी ड्रॉ दस नॉट सम नॉट हियर फर्स्ट, हाउ टू गिव दस सिंबल ऑफ बैटरी, सिंबल ऑफ बैटरी। ओके, मतलब यहां पे पॉजिटिव है, यहां पे नेगेटिव है, तो ये पॉजिटिव टर्मिनल हो गया, नेगेटिव टर्मिनल हो गया, ठीक है। यहां पे आप ऐसे ड्रॉ कर दो, ओके, वो ए और बी के बीच सम रेजिस्टेंस है यहाँ पे, तो यहाँ पे भी आप रेजिस्टेंस ऐसे मान लो, कितना है, इंटरनल रेजिस्टेंस है, तो उसको आप मतलब बैटरी का रेजिस्टेंस है तो उसको इंटरनल रेजिस्टेंस बोलते हैं, बैटरी का इट रेजिस्टेंस है उसका खुद का, ठीक है। एक्सटर्नल तो ऐसे सर्किट में हमने कुछ कनेक्ट ही नहीं किया, देखो, तो आप अगर सिर्फ इतना ही कंसिडर करते हो कि इसमें से करंट फ्लो हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है, लेकिन सर्किट जब आप बैटरी या फिर सेल सर इलेक्ट्रिकल सर्किट में ड्रॉ करने वाला है तो आपको ऐसा पूरा सिंबल इतना ड्रॉ करना है, ठीक है। सब मान लो कि ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है, तो आपको इतना पूरा सिंबल जो ड्रॉ किया मैंने, दिस वन, दिस इज कंसिडर एज अ बैटरी, पूरी बैटरी है, सिर्फ इतनी बैटरी नहीं, ये आर बी बैटरी में आता है, इसलिए उसको इंटरनल रेजिस्टेंस में काउंट करते हैं। ओके, आइडियल केस है तो फिर अगर आइडियल केस की बात कर रहे हो तो फिर उस केस में आपको आर जीरो ले लेना है, इंटरनल रेजिस्टेंस ऑफ द सेल इज कंसिडर एज अ जीरो, ठीक है, आइडियल केस में। ए नोट्स पे हम बाद में और देखेंगे। चलो, इसका एक और टर्म है जो हम डिफाइन करें, यहाँ पे फर्स्ट टर्म डिफाइन किया ईएमएफ, सेकेंड टर्म डिफाइन किया इंटरनल रेजिस्टेंस। नाउ द नेक्स्ट वन इज द टर्मिनल वोल्टेज, एंड इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट, व्हाट इज टर्मिनल वोल्टेज, टर्मिनल वोल्टेज इज डिनोटेड बाय कैपिटल वी, सो एग्जैक्टली सेम एज दिस, इट इज अ पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन टू टर्मिनल ऑफ अ सेल व्हेन इट इज इन यूज, इट इज दिस पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन टू टर्मिनल ऑफ अ सेल व्हेन इट इज इन यूज, मतलब वो जब यूज हो रहा है तब जितना पोटेंशियल डिफरेंस है उसको क्या बोलते हैं, टर्मिनल वोल्टेज। मीन्स यू जस्ट कनेक्ट दिस टू एंड्स, देन द सिचुएशन इज लाइक दिस। नाउ इफ यू कनेक्ट दिस वन, देन सम करंट इज फ्लो थ्रू द सर्किट, अभी उसमें से सम करंट, मतलब उसमें से कोई करंट पास होगा, तो फिर सेल यूज में आ गया। तो इस कंडीशन में जो भी पोटेंशियल डिफरेंस है इसके बीच का, उसको क्या बोलते हैं, टर्मिनल वोल्टेज। लेट्स वी काउंट दिस वन, तो टर्मिनल वोल्टेज का इक्वेशन अगर डिराइव करना है तो V इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, इसके बीच का पोटेंशियल प्लस ए पोटेंशियल प्लस ए पोटेंशियल, तो वी पी ए प्लस वी ए बी प्लस वी एन, सॉरी वी बी एन, ठीक है ना। तो वी पी ए प्लस वी बी एन, ये तो यही है, देखो वी पी प्लस वी एन, तो ये तो वी प्लस वी माइनस ही हुआ, तो ये तो इतना ही हुआ, ये दोनों टर्म्स सेम ही, यहाँ पे ए और बी ऐड किया और कुछ नहीं, वी पी प्लस वी एन, तो उसका आंसर नेट कितना आता है, वी पी प्लस वी माइनस, सो ए हो जाएगा वी इज इक्वल टू वी पी, सॉरी वी प्लस, यहाँ पे मेरी मिस्टेक है, वी प्लस लिखना है ना, क्योंकि इसको वी प्लस लिया हुआ है, तो वी प्लस प्लस वी माइनस, वी प्लस प्लस वी माइनस, और इसमें कितना ऐड करना है, वी ए बी, तो इतना तो ई एम एफ है, इतना क्या है, ई एम एफ। नाउ जो इसमें ई एम एफ था, मतलब करंट फ्लो नहीं होता, अब इसका पोटेंशियल डिफरेंस ई एम एफ था, उसमें तो यूज कितना हुआ, यहां से कितना करंट जा रहा है, आई, कितना रेजिस्टेंस है यहाँ पे, आर, ऐसे कितना रेजिस्टेंस है, आर है, देखो यहाँ पे भी दिखा रहा हूँ, यही सर्किट फिर से ड्रॉ कर रहा हूँ, तो ये
दो पॉइंट्स है और इंटरनल रेजिस्टेंस है, ठीक है, और उसमें से कितना करंट जा रहा है, आए कैसे जा रहा है, पूरी सर्किट नहीं बना रहा, ठीक है, यहाँ पे कोई सर्किट है, यहाँ पे कितना है ईएमएफ, तो टोटल ईएमएफ था जब करंट जीरो था, व्हेन द करंट इज जीरो तो पोटेंशियल डिफरेंस इज व्हाट ईएमएफ, नाउ द करंट इज फ्लोइंग, तो सम एनर्जी विच इज यूज बाय इटसेल्फ, विच इज यूज बाय द सेल, मतलब उतनी एनर्जी तो सेल ही यूज कर लेता है, मतलब टोटल एनर्जी जो टोटल पोटेंशियल जो था उसमें से ये पोटेंशियल निकल जाएगा, क्योंकि इतना तो सेल में ही यूज हो रहा है, ठीक है, व्हेन द करंट इज फ्लोइंग थ्रू इट, तो इतना सेल में यूज हो रहा है तो उतना जो है उतना निकल जाएगा, मतलब उसमें सबसे हो जाएगा, तो ये जो आई आर है क्या है, वी ए बी, ओके, इसका पोटेंशियल डिफरेंस कितना होता है, इसका सिर्फ इसका पोटेंशियल होता है I into R, लेकिन इतना तो बैटरी यूज कर लेती है तो फिर आउटसाइड टर्मिनल पे तो मिलेगा नहीं, हमें क्या कहाँ पर चाहिए, ये दो पॉइंट्स पे चाहिए, और इसमें से कुछ करंट फ्लो हो रहा है, इसमें से कुछ करंट I फ्लो हो रहा है, तो इन दो पॉइंट्स के बीच का जो भी पोटेंशियल डिफरेंस है उसको क्या बोलते हैं, टर्मिनल वोल्टेज, ये तो मैंने ये भी लिखे, अदरवाइज यू जस्ट कंसीडर लाइक दिस, ये दो बैटरी के टर्मिनल है, मतलब ये दो, ठीक है, तो यहां से आई करंट फ्लो हो रहा है तो इन दो पॉइंट्स के बीच के पोटेंशियल डिफरेंस को क्या बोलते हैं, टर्मिनल वोल्टेज, तो बैटरी का कितना है ई, उसमें से कितना बैटरी में ही यूज हो जाता है, आई आर यूज हो जाता है तो उतना तो नेगेटिव हो जाएगा, कितना यूज होता है, फिर से आई आर यूज होता है तो फिर इतना तो यहां पर नहीं मिलेगा ना, यहां पर जो आपको मिलता है उसको आप क्या बोलते हो, पोटेंशियल टर्मिनल वोल्टेज, तो इतना यूज हुआ तो ई था उसमें से आई आर यूज हुआ, मतलब आपके पास 10 रुपीज थे उसमें से 2 रुपीज यूज हुए, कितने बाकी है 8, तो आपने किया क्या, टोटल माइनस यूज हुए हो, तो टोटल मतलब ई एम एफ ये क्या है, टोटल, तो आंसर क्या हो जाएगा, वी इज इक्वल टू टोटल, और वी ए बी है लेकिन वो आई आर है, वो क्या है आई आर, उतना यूज हुआ तो मतलब माइनस आई आर, ठीक है, सो दैट इज अ टर्मिनल वोल्टेज, दैट इज अ टर्मिनल वोल्टेज, अगर आप इसका इक्वेशन डिराइव करना चाहते हो तो कैसे डिराइव कर, सॉरी ग्राफ ड्रॉ करना चाहते हो तो कैसे ग्राफ ड्रॉ कर सकते हो, सी वी वर्सेस आई डायग्राम, अगर एक डायग्राम ड्रॉ करता है तो आप इसको प्रॉपरली स्ट्रेट लाइन के फॉर्म में अरेंज करो, तो माइनस आर आई प्लस ई, सो वाई इज इक्वल टू एम एक्स प्लस सी, देखो तो अगर इसका ग्राफ आप बनाओगे v वर्सेस i का तो उसका इंटरसेप्ट कितना होगा, एप्सिलॉन, तो ये हुआ इंटरसेप्ट, स्लोप होगा माइनस r, स्लोप होगा माइनस r, तो ग्राफ कुछ ऐसे आया, इसका स्लोप इज इक्वल टू, मतलब नेगेटिव स्लोप की नेगेटिव साइन और r की नेगेटिव साइन निकल जाएगी तो फिर इंटरनल रेजिस्टेंस पॉजिटिव हो जाएगा, इसका मीनिंग ऐसा नहीं है कि इंटरनल रेजिस्टेंस नेगेटिव है, इसका मीनिंग ऐसा है कि स्लोप नेगेटिव है, ए नेगेटिव और ए नेगेटिव कैंसिल होगा तो आर फिर से पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है, इसमें से अगर आपको आई का इक्वेशन चाहिए आई तो कैसे फाइंड कर सकते हो, तो इसका इक्वेशन हो जाएगा एप्सिलॉन माइनस वी अपॉन आर, ओके, इसमें से आपको आई का इक्वेशन चाहिए तो आप ऐसे यूज कर सकते हो, लेकिन इस इक्वेशन में आपको जनरली जो इक्वेशन पूछते हो एक्सटर्नल रेजिस्टेंस के साथ पूछते हैं, मतलब यहाँ से एक एडिशनल नोट्स पे फिर से एक फिगर बनाते, तो ये हुआ टोटल बैटरी, ऐसा मान लो कि ये बैटरी है, ठीक है, ये सेल हो गया, ओके, यहाँ पे जो है क्लोज सर्किट की हमने, वहाँ पे आप एक्सटर्नल रेजिस्टेंस लगा दो, मतलब वो अपना लोड हुआ भी, मतलब बैटरी आप टॉर्च में यूज कर रहे हो तो टॉर्च की लाइट है रेजिस्टेंस है, ठीक है, तो ए हुआ आर, सपोज मान लो, तो इस केस में अगर आपको आई चाहिए, इस केस में आपको आई फाइंड करना है तो कैसे फाइंड करना है, तो ओहम्स लॉ का यूज करते हैं, ओहम्स लॉ क्या है, करंट इज इक्वल टू नेट पोटेंशियल डिफरेंस अपॉन नेट रेजिस्टेंस, है ना, तो एज पर द ओहम्स लॉ व्हाट इज आई, नेट पोटेंशियल डिफरेंस अपॉन पोटेंशियल डिफरेंस अपॉन रेजिस्टेंस, ऐसा हुआ रेजिस्टेंस कितना आर एन आर, तो आंसर क्या हो जाएगा, इज इक्वल टू नेट पोटेंशियल डिफरेंस अपॉन नेट रेजिस्टेंस, तो आर प्लस आर, तो जनरली ए इक्वेशन के क्वेश्चन आपको पूछते हैं, ठीक है, मतलब आपने कोई एक्सटर्नल रेजिस्टेंस यहाँ पे ज्वाइन किया हुआ है, यहाँ पे
यहाँ पे आपने एक्स्ट्रा रेजिस्टेंस से ज्वाइन किया, तो फिर इस केस में इतनी पूरी फिगर ड्रॉ करने की जरूरत नहीं, इसकी जगह पे आपको ये रख देना है सर्किट में, ये पूरी फिगर जो है सेल की उसकी जगह पे सिर्फ इतना रख देना है जैसे यहाँ पे रखा है, ठीक है। और ए जो दो पॉइंट्स है, ए दो पॉइंट्स, उसकी जगह पे मैंने रेजिस्टेंस रख दिया, तो फिर आपका आंसर आई का कुछ ऐसा रहेगा। नेट पोटेंशियल डिफरेंस मतलब पूरी सर्किट में आपने कितना पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई किया, एप्सिलॉन, और पूरी सर्किट का रेजिस्टेंस कितना है, आर एन आर दोनों ही है तो आर प्लस आर, ठीक है। तो इस तरह से आप आई फाइंड कर सकते हो। ये इक्वेशन है, काफ़ी सारे क्वेश्चन आपको पूछते हैं, ठीक है, तो ये भी आप नोट्स में लिख दो, ओके। उसके बाद हम एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे, पूरा टॉपिक्स लिख लो, ओके गाइस। नाउ कम्स टू द नेक्स्ट टॉपिक, टर्मिनल वोल्टेज इन द डिफरेंट केसेस। सो वी हैव अ टोटल थ्री केसेस, व्हेन द करंट इन द सर्किट इज जीरो एंड द डिस्चार्जिंग ऑफ बैटरी एंड द फाइनल इज द चार्जिंग ऑफ बैटरी। सो लेट अस डिस्कस वन बाय वन दिस ऑल दस केसेस। सो इफ करंट डज नॉट फ्लो थ्रू द सर्किट, then at the time when this current in the circuit is zero, then potential drop across this R is what? Potential drop across this R is what? Zero. So here V is equal to what? Zero. So in this case, potential difference between the A and B, that's a terminal voltage. This full is a battery, as we know this is the symbolic form of a battery. अब ये बैटरी है, तो ए और बी के बीच का जो पोटेंशियल डिफरेंस है उसको हम क्या बोलते हैं? टर्मिनल वोल्टेज। सो इन दिस केस व्हाट इज द वीएबी? सो वीएबी इज इक्वल टू टर्मिनल वोल्टेज, एंड राइट नाउ इन दिस केस वीएबी इज इक्वल टू एप्सिलॉन, बिकॉज करंट डज नॉट फ्लो थ्रू दिस सर्किट, इट्स मीन द पोटेंशियल ड्रॉप अक्रॉस आर इज जीरो, मतलब उसमें से कुछ भी सब्सट्रैक्ट नहीं हो रहा, कुछ भी ऐड नहीं हो रहा है, तो मतलब क्या हो जाएगा? वी इज इक्वल टू एप्सिलॉन। सो इन दिस सिचुएशन when the current does not flow through the circuit, then at that time terminal voltage is exactly same as the total potential of the battery, okay, we call it is EMF, so hum kya bolte hain? EMF matlab terminal voltage EMF dono same rehta hai, electromotive force. Now comes to the second case, discharging of battery. If discharging of battery means some current is flow, means some current is comes out from the battery. So here the current, suppose consider how much current is come out from the battery. So current I, you consider current I is come out from the battery. अगर ये battery से बाहर आ रहा है तो क्या होगा? देखो, अगर ये बाहर आ रहा है तो VAB find करो, VAB means terminal voltage. So here terminal voltage V is equal to what? VAB. तो मतलब total potential E था, उसमें से यहां से कितना current flow हो रहा है? I enter और बाहर आ रहा है ऐसे। अगर I बैटरी में से करंट ऐसे, यहाँ पे पूरी कोई सर्किट होगी, ठीक है, हमें तो सिर्फ ने सिर्फ सर्किट का कोई एक स्मॉल सेक्शन ही ले रहे हैं जिसमें बैटरी दिखाई है, यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, वायर हो सकता है, रेजिस्टेंस हो, कुछ भी हो सकता है, लेकिन इतनी सर्किट में हमें डिस्चार्जिंग केस में टर्मिनल वोल्टेज चाहिए। तो यहाँ से करंट I फ्लो है, तो यहाँ पे कितना पोटेंशियल ड्रॉप होने वाला है इसमें? तो यहाँ पे पोटेंशियल ड्रॉप होगा IR, मतलब इतना लॉस हो जाएगा, इतना तो बैटरी के बाहर मिलेगा ही नहीं, बैटरी इतना यूज कर लेगी इंटरनली, तो टोटल कितना था? E था और IR उसमें से लॉस हो गया, E था और EMF, E था और IR लॉस हो गया, तो फिर VAB क्या हो जाएगा इस केस में? तो इन दिस केस दिस टर्मिनल वोल्टेज इज व्हाट? V इज इक्वल टू E माइनस IR। सो इस केस में आप ऐसा टर्मिनल वोल्टेज दे सकते हैं, ठीक है। इसका ग्राफ भी हमने बनाया था लास्ट सेशन में, तो ग्राफ कैसे बना था? अगर आपने V वर्सेस I का ग्राफ बनाया तो फिर ग्राफ कुछ ऐसे बना था और उसका स्लोप क्या आया था? माइनस R, और माइनस माइनस कैंसिल होकर फिर से R पॉजिटिव हो जाएगा, ऐसा हमने लास्ट टाइम सीखा था, ठीक है, तो अभी इसका डिस्कशन नहीं करते। चलो एक केस नया है, चार्जिंग ऑफ अ बैटरी। एक केस, दोनों केस पे के बारे में लास्ट सेशन में डिस्कस किया होता, लेकिन चार्जिंग ऑफ बैटरी वी आर नॉट डिस्कस इन द लास्ट केस। इन दिस केस ऑफ चार्जिंग ऑफ बैटरी, करंट इज एंटर्ड इनटू द बैटरी, यहाँ से करंट बाहर आ रहा है बैटरी में से। देखो, पॉजिटिव टर्मिनल उस पर बाहर आना चाहिए, नेगेटिव टर्मिनल में एंटर, तो यहाँ से करंट बाहर आया पॉजिटिव और नेगेटिव, यहाँ पे पॉजिटिव और नेगेटिव, लेकिन करंट एंटर हो रहा है मतलब बैटरी को चार्ज कर रहा है। सो इन केस ऑफ चार्जिंग ऑफ बैटरी, करंट इज एंटर इंटू द बैटरी, ओके, करंट एंटर हो रहा है बैटरी में, तो इस केस में टर्मिनल वोल्टेज क्या हो जाएगा? इस केस में वोल्टेज क्या हो जाएगा? सो वी इज इक्वल टू
वी ए बी, सो वी इज इक्वल टू ई एम एफ तो है, लेकिन यहां पे कितना पोटेंशियल ड्रॉप हो, पोटेंशियल ड्रॉप हो रहा था, आई आर हो रहा था, तो इतना ऐड होगा, अभी चार्जिंग हो रहा था, इतना ऐड होगा, इतना एडिशनली मिलेगा ना, इतना आपको एडिशनली मिला, तो यहाँ पे ई तो था ही, इसमें इतना ऐड किया, यहाँ पे डिस्चार्ज हुआ तो इतना सब्सटेक हुआ, तो फिर चार्जिंग में इतना ऐड हुआ, तो फिर आंसर क्या होगा इस केस में, तो इस केस में वी आपको मिल जाएगा ई एम एफ प्लस आई आर, दैट इज अ कॉल्ड चार्जिंग ऑफ अ बैटरी। इस केस में बैटरी चार्ज होगी, मतलब बैटरी जब चार्ज हो रही है तब एक्सटर्नल जो पोटेंशियल आपने सप्लाई किया हुआ है वो ई एम एफ से ज़्यादा होना चाहिए, अदरवाइज बैटरी डज नॉट चार्ज। मतलब आपको किसी को, मतलब आपको बैटरी को चार्ज करना है तो आपको जो सप्लाई करना होगा उससे ज़्यादा ई एम एफ वाला होना चाहिए, तो ही वो यहाँ पे फ्लो होगा, अदरवाइज जैसे फ्लो होगा ना अपोजिट डायरेक्शन में, मतलब करंट इज ऑलवेज फ्लो थ्रू द हायर पोटेंशियल टू लोअर पोटेंशियल, अगर आपने एक्सटर्नल पोटेंशियल जो है वो हायर रखा तो ही वो एंटर होगा, अदरवाइज करंट कम आउट फ्रॉम द बैटरी। सो इन दिस सिचुएशन द वी इज ग्रेटर देन एप्सिलॉन, इन दिस सिचुएशन वी इज greater than epsilon, in this situation V is less than epsilon means EMF, and in this situation V is equal to EMF। अगर आपने charging का graph बनाया तो कैसे बनेगा, देखो charging का graph यहाँ पे बना देता हूँ, charging के केस में तो V वर्सेस I का अगर graph बनाया और फिर exactly same as Y is equal to MX plus C, लेकिन यहाँ पे plus आ रहा है, देखो प्लस आ रहेगा, तो इसका इंटरसेप्ट कितना रहेगा एप्सिलॉन, और इसका स्लोप ऐसे होगा, यहाँ पे आपका स्लोप होगा प्लस आर, ठीक है चार्जिंग के केस में, तो ये डिस्चार्जिंग ऑफ बैटरी का ग्राफ है और ये चार्जिंग ऑफ बैटरी का ग्राफ है, तो इस तरह से आप उसको अंडरस्टैंड कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको यह पूरा टॉपिक सब आपको अपनी बुक्स में नोट कर लेना। सेकेंड केस पे चलते हैं, कंडीशन ऑफ अ मैक्सिमम पावर इन एक्सटर्नल रेजिस्टर, समटाइम्स दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन डायरेक्टली आस्किंग इन एग्जामिनेशन, एट दैट टाइम यू जस्ट यूज द थ्योरी एंड यूज द डायरेक्टली आंसर विद इन अ फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड, मतलब आपको डिसाइड करना होगा कि ये कब होने यूज होने वाला है, मतलब ऐसी कोई ऐसी बैटरी है, ये अपनी बैटरी है, देखो ये कोई बैटरी है, तो आपको एक्सटर्नल रेजिस्टेंस में पावर मैक्सिमम चाहिए, एक्सटर्नल रेजिस्टेंस में पावर कैसा चाहिए मैक्सिमम, है ना, तो वहाँ पे पावर मैक्सिमम, मतलब आपने बैटरी का रेजिस्टेंस कनेक्ट किया वहाँ पे आपको मैक्सिमम पावर फाइंड करना है, तो उसकी हमें कंडीशन डिराइव करनी है, इन विच कंडीशन द पावर इन एक्सटर्नल रेजिस्टेंस इज मैक्सिमम, सो हाउ मच करंट फ्लो थ्रू द सर्किट व्हेन यू कनेक्ट द आर टू द बैटरी, सो करंट थ्रू द रेजिस्टेंस इज गिवन एज आई इज इक्वल टू नेट पोटेंशियल, नेट पोटेंशियल डिफरेंस अपॉन नेट रेजिस्टेंस, एप्सिलॉन अपॉन आर प्लस आर, that's a very well known equation, yes or no, as we derived in our last session, this is the current in the resistance. Now what is the power, so power ka equation humne last session mein kya, last lecture mein kya derive kiya, dekho P is equal to I square R, matlab is resistance mein se kitna current flow raha hai uska resistance hai, to uska power ka equation hoga I square R, power loss ka, theek hai, to fir answer kya hoga, power is equal to I ki jagah pe rakh do, तो एप्सिलॉन स्क्वायर अपॉन आर प्लस आर स्क्वायर इनटू आर, तो यहाँ पे एप्सिलॉन तो कांस्टेंट है, एप्सिलॉन कैसा होगा कांस्टेंट होगा, तो आपको इस इक्वेशन में इस इक्वेशन पावर अगर मैक्सिमम चाहिए तो फिर डिफरेंशिएशन जीरो होना चाहिए, एज वी नो इफ एनी क्वांटिटीज डिफरेंशिएशन इज जीरो इट्स मीन्स दिस क्वांटिटी बिकम्स मैक्सिमम और मिनिमम, सो इफ यू वॉन्ट अ मैक्सिमम पावर देन यू टेक डिफरेंशिएशन ऑफ पावर विथ रिस्पेक्ट टू रेजिस्टेंस इज इक्वल टू वॉट जीरो, ये आपको जीरो करना है, ठीक है, तो आपका फाइनल आंसर जो है मिल जाएगा। चलो फाइन करते हैं, तो इसका डिफरेंशिएशन जीरो कर दो, एप्सिलॉन तो कॉन्स्टेंट है जीरो में चला जाएगा वो तो जीरो हो जाएगा, तो उसको जाने दो, तो डी बाय डी आर ऑफ आर अपॉन आर प्लस आर स्क्वायर इज इक्वल टू जीरो, एप्सिलॉन तो कॉन्स्टेंट है तो बाहर आ जाएगा, जीरो के डिनोमिनेटर में चला जाएगा तो जीरो ही हो जाएगा। चलो तो इसमें डिवीजन का रूल यूज करो, डिनोमिनेटर एज इट इज, सो आर प्लस आर स्क्वायर एट इज इज, न्यूमरेटर डिफरेंशिएशन, सो आर का डिफरेंशिएशन वन, माइनस न्यूमरेटर एज इज, सो न्यूमरेटर एज इज, डिनोमिनेटर डिफरेंशिएशन, सो पावर यूज करो, सो टू इज कम्स इन अ मल्टीप्लीकेशन इन ब्रेकेट आर प्लस आर वन पावर डिक्रीजेस, वन पावर डिक्रीज, सो दैट इज अ डिनोमिनेटर डिफरेंशिएशन अपॉन डिनोमिनेटर स्क्वायर, मतलब कि आर प्लस आर का स्क्वायर इज इक्वल टू जीरो, ये पूरा टर्म यहाँ पे चला है जीरो हो गया,
ये पूरा टर्म यहाँ पे चला गया जीरो, यहाँ पे r प्लस आर का स्क्वायर है, यहाँ पे r प्लस आर है, तो एक टर्म्स को यहाँ पे डिनोमेटर में जाने दो तो भी जीरो होगा। ये डिनोमेटर मल्टीप्लिकेशन में जीरो, और r प्लस आर जो है यहाँ पे टू टाइम्स है, यहाँ पे वन टाइम्स है, उसको डिनोमेटर में जाने दो तो भी जीरो हो जाएगा। उसके रिमेनिंग रिगार्डिंग बाकी जो टर्म्स है वही लिखो, तो r प्लस आर यहाँ पे एक बाकी रहा, ठीक है, माइनस माइनस है, r प्लस आर चला गया, टू आर बाकी रहा, तो माइनस टू आर इज इक्वल टू व्हाट, जीरो। सो आर माइनस टू आर, आर एंड माइनस आर इज कम्स इन द राइट राइट हैंड साइड बिकम्स प्लस आर। सो व्हाट इज द फाइनल कंडीशन, एक्सटर्नल रेजिस्टेंस आर इज इक्वल टू आर। When you connect the external resistance in the with the battery in such a way so that internal resistance and external both are same, then and then the power in the external resistance is maximum. Okay, so that is a condition of maximum power. ये क्या है, condition for maximum power. अगर एक्सटर्नल रेजिस्टेंस में आपको मैक्सिमम पावर चाहिए तो आपको उसकी वैल्यू कितनी रखनी होगी, बैटरी के इंटरनल रेजिस्टेंस जितनी, ठीक है। तो पूरी थ्योरी डिराइव करने की रिक्वायरमेंट नहीं है, जब भी ऐसा क्वेश्चन को आता है डायरेक्टली आप यहाँ पे रख दो, इंटरनल रेजिस्टेंस वन ओम है तो एक्सटर्नल रेजिस्टेंस कितना रखना है, वन ओम, तो आपका आंसर डायरेक्ट हो जाएगा। ओके, तो फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड आप इसका आंसर फाइन कर सकते हो, लेकिन आपको थ्योरी याद होनी चाहिए, ठीक है। तो दैट इज अ कंडीशन ऑफ अ मैक्सिमम पावर। सो यू जस्ट नॉट दिस थ्योरी इन योर बुक्स। Okay, let us come to this next topic, combination of resistance. Okay, and this is the very important topic. Everywhere we use this theory in different solution of a problems. Okay, now why the combination of resistance is required? If you want a smaller resistance and if you want a larger resistance, then at that time we just using some combination of resistance. आपके पास कोई resistance है, आपको कोई डिफरेंट रेजिस्टेंस चाहिए तो फिर आप उसको कंबाइन करके न्यू रेजिस्टेंस जनरेट कर सकते हैं, ठीक है। सो वी हैव अ टू टाइप्स ऑफ कॉम्बिनेशन, फर्स्ट वन इज कॉल अ सीरीज कॉम्बिनेशन, सेकंड वन इज कॉल अ पैरेलल कॉम्बिनेशन। ओके, सो वी डिराइव दिस रिलेशन ऑफ दिस बोथ, बट वी डिस्कस समथिंग अबाउट दिस बोथ दस। ओके, नाउ कम्स टू द सीरीज कॉम्बिनेशन, विच टाइप ऑफ कॉम्बिनेशन इज कॉल्ड अ सीरीज कॉम्बिनेशन। सो यू जस्ट कनेक्ट द टू रेजिस्टेंस वन बाय वन, देन इट इज कॉल्ड अ सीरीज कॉम्बिनेशन लाइक दिस। सी, दैट इज अ फर्स्ट रेजिस्टेंस, यू जस्ट कंबाइन द अनदर रेजिस्टेंस आफ्टर दिस, सो इट इज अ सीरीज कॉम्बिनेशन। कंसीडर दिस रेजिस्टेंस आर वन, दिस रेजिस्टेंस आर टू, रेजिस्टेंस इज डिनोटेड बाय आर एज वी नो, एंड दिस इज द सर्किट सिंबल ऑफ अ रेजिस्टेंस। ओके, सो एक्चुअली वी जस्ट राइट डाउन दिस, बट वी अगेन राइट इट, सर्किट सिंबल ऑफ रेजिस्टेंस इज गिवन लाइक दिस। So if this R1 having a two terminal, one and two, this R2 having also two terminal, one and two. So out of this two terminal, if for the two resistors only one terminal is in contact, one terminal is in contact, one does not, then it is called a series combination. देखो यहाँ पे one और two का एक ही मतलब same है, लेकिन A1 और A2 different है। कोई भी एक टर्मिनल कॉमन होना चाहिए, तो कोई भी एक टर्मिनल कॉमन है तो उसको क्या बोलते हैं, सीरीज कॉम्बिनेशन, ठीक है। तो इसका रूल क्या है, एनी वन टर्मिनल इज कॉमन, एनी वन, हाँ, ऐसा नहीं कि वन और टू, कोई भी एक टर्मिनल कॉमन होना चाहिए, तो इसको बोलते हैं सीरीज कॉम्बिनेशन। तो पैरेलल कॉम्बिनेशन किसको बोलते हैं, सो पैरेलल कॉम्बिनेशन में आप कुछ ऐसा ड्रॉ कर सकते, देखो That is the R1 and here it is the R2. इसको parallel बोलते हैं, ठीक है। तो R1 का terminal first है, R2 का second terminal है, R1 का second terminal है, R2 का first terminal, R2 का second terminal, मतलब दोनों ही terminal common है। If the both the terminal of the resistance is common, then we call it is a parallel combination. Okay, so that is the rule. If both टर्मिनल आर कॉमन, तो इसको क्या बोलते हैं, हम पैरेलल कॉम्बिनेशन, ठीक है। अगर आप सीरीज कॉम्बिनेशन की बात करते हो, तो अगर आपने यहाँ पे कोई बैटरी या फिर कुछ भी कनेक्ट किया, चलो यहाँ पे आपने बैटरी और कुछ भी ऐसे कनेक्ट किया, मतलब यहाँ पे आपने पोटेंशियल डिफरेंस कुछ अप्लाई किया, तो यहाँ से करंट आ रहा है, तो करंट सीधा ऐसे पास हो जाएगा, जितना करंट यहाँ पे एंटर हुआ इतने करंट यहाँ से बाहर निकलेगा। यहाँ पे कोई ब्रांचेस नहीं है, देखो यहाँ पे कोई भी ब्रांच नहीं है, तो इसमें सेम करंट ही फ्लो होना चाहिए, यहाँ पे कोई ब्रांच नहीं बनेगी, पैरेलल कॉम्बिनेशन में से ब्रांच बनते हैं,
सीरीज कॉम्बिनेशन में सेम ब्रांच में होता है. सो इन द केस ऑफ सीरीज कॉम्बिनेशन द करंट इज फ्लो थ्रू द सेम ब्रांच. ओके, सो करंट डज नॉट डिवाइड इट. सो इन दिस केस थ्रू आउट दिस होल रेजिस्टेंस करंट इज सेम. तो इसमें क्या सेम रहता है, करंट इज सेम. ठीक है, यहाँ पे काउंट कर दे. अगर आपने ऐसे यहाँ पे कोई पोटेंशियल अप्लाई किया, पोटेंशियल डिफरेंस, सो दिस सपोज आई करंट इज फ्लो थ्रू इट, यहाँ से बाहर भी आई निकलेगा ऐसे, तो यहाँ पे तो दो ब्रांच हो गए. देखो द टू ब्रांच इज क्रिएटेड. सो सम करंट हियर फ्लो थ्रू दिस वन एंड सम करंट हियर फ्लो थ्रू दिस वन. सो हियर करंट डज नॉट सेम. सो विच पैरामीटर इज सेम हियर? सी दिस पॉइंट एंड दिस पॉइंट, दिस वन एंड टू फोर बोथ दिस रेजिस्टेंस इज सेम. तो अगर यहाँ पे आपने V1 पोटेंशियल अप्लाई किया, इसको इस पॉइंट को आप A मान के चलो, इस पॉइंट को आप A मान के चलो, इस पॉइंट को आप B मान के चलो. ठीक है, सो व्हाट इज द पोटेंशियल डिफरेंस एक्रॉस R1? तो R1 के एक्रॉस आपका पोटेंशियल डिफरेंस रहेगा VAB, तो R2 के एक्रॉस भी आपका पोटेंशियल डिफरेंस रहेगा VAB, क्योंकि दोनों पॉइंट सेम है. सो इन द केस ऑफ सीरीज करंट इज सेम, इन द केस ऑफ पैरेलल वोल्टेज इज सेम. यहाँ पे वोल्टेज सेम रहेगा, यहाँ पे करंट सेम रहेगा. मतलब यहाँ पे आप ऐसा बोल सकते हो कि आई वन इज इक्वल टू आई टू इज इक्वल टू आई, और यहाँ पे आप ऐसा कुछ काउंट कर सकते हो कि वी वन इज इक्वल टू वी टू इज इक्वल टू वी. अगर आपने पोटेंशियल डिफरेंस वी अप्लाई किया तो वी सेम रहेगा. तो यहाँ पे करंट की डिस्ट्रीब्यूशन होती है, यहाँ पे वोल्टेज की डिस्ट्रीब्यूशन होती है. ठीक है, यहाँ पे टर्मिनल डिफरेंस होगा. अगर यहाँ पे पोटेंशियल वन है तो यहाँ पे पोटेंशियल कितना होगा, वी वी टू. और वी वन और वी टू, आपने ए पॉइंट्स को ए लिया, ए पॉइंट्स को बी लिया, तो फिर इस केस में वी ए बी क्या हो जाएगा, वी वन प्लस वी टू, है ना. लेकिन यहाँ पे वी ए बी जो है वो दोनों केस में सेम ही रहता है. लेकिन करंट देखो, आई करंट एंटर हो रहा है, आई वन ऐसे गए, आई टू ऐसे, मतलब आपने आपके पास 10 रुपीज़ है तो उसने उसके आपने दो पार्ट कर दिए, 4 रुपीज़ एंड 6 रुपीज़, 8 रुपीज़ एंड 2 रुपीज़, लाइक दिस. ओके, सो जितना भी करंट एंटर होता है उसको डिवाइड किया, तो इस केस में क्या हो जाता है, आई इज इक्वल टू आई वन प्लस आई टू. तो ये पैरेलल और सीरीज की बेसिक थियोरी है. तो आप पूरी थियोरी नोट्स में लिख दो, ठीक है, उसके बाद इसका डेरिवेशन करते हैं सीरीज कॉम्बिनेशन का और पैरेलल कॉम्बिनेशन का. बट अगर आपको ये नहीं पता है तो आप उसका डेरिवेशन नहीं कर सकते. इसके लिए आप ये पूरी थ्योरी अपनी बुक्स में अच्छी तरह से नोट कर लो, उसके बाद आगे चलते हैं. ओके गाइस, लेट अस डिस्कस द सीरीज कॉम्बिनेशन एंड पैरेलल कॉम्बिनेशन ऑफ अ रेजिस्टेंस. एक्चुअली व्हाट वी हैव टू फाइंड हियर, वी हैव टू डिराइव द इक्वेशन ऑफ आर इक्विवेलेंस. हियर वी डिराइव दिस इक्वेशन ऑफ आर सीरीज. आर सीरीज मीन्स वॉट, इक्विवेलेंस रेजिस्टेंस. वॉट इज द मीनिंग ऑफ इक्विवेलेंस रेजिस्टेंस? सी दिस इज अवर नेटवर्क. सपोज टू रेजिस्टेंस आर गिवन टू अस एंड दिस टू रेजिस्टेंस कनेक्टेड द वन बैटरी हैविंग अ वोल्टेज वी. ओके, मतलब ये दोनों रेजिस्टेंस की जगह पे आपको एक रेजिस्टेंस रख दो जिससे सर्किट में कोई चेंज नहीं होना चाहिए. मतलब कि इसकी अगर इसकी इक्विवेलेंस सर्किट आपको बनानी है तो पूरा जो रेजिस्टेंस का नेटवर्क है वो ए और बी के बीच में है. सो यू जस्ट रिप्लेस दिस वन रेजिस्टेंस अक्रॉस दिस ए बी. ओके, सो दैट्स अ नेट सर्किट मिस, देर इज नो एनी चेंज इन द सर्किट. मतलब यहाँ पे आप मान लो कितना करंट जा रहा है आई, तो आपने जो भी आप रेजिस्टेंस उसको रिप्लेस करोगे, ये ए पॉइंट है, ए बी पॉइंट है, उसके बीच में एक सिंगल रेजिस्टेंस ऐसे रख दिया. ठीक है, और इसको भी आपने किसकी के साथ कनेक्ट किया, वी वोल्ट की बैटरी के साथ कनेक्ट किया, तो इसको हम बोलते हैं आर सीरीज, मतलब कि आर इक्विवेलेंस. सो वी हैव टू फाइंडिंग आउट द आर इक्विवेलेंस. सो इससे अगर आपने रिप्लेस किया तो यहाँ पे कितना करंट जा रहा था आई, तो यहाँ पे भी कितना करंट जाना चाहिए, आई ही जाना चाहिए, तो इसको हम क्या बोलते हैं, इक्विवेलेंस रेजिस्टेंस. सो वी हैव टू डिराइव द रिलेशन ऑफ इक्विवेलेंस रेजिस्टेंस इन केस ऑफ सीरीज कॉम्बिनेशन. सीरीज कॉम्बिनेशन में क्या काउंट करना है, इक्विवेलेंस रेजिस्टेंस. ठीक है, तो उसको सपोज मान लो कि आर एस लिखते हैं. ओके, यही आर एस ही क्या है इस केस में, आर इक्विवेलेंस है. तो फाइंड करते हैं, चलो कितना करंट फ्लो हो रहा है, तो आर वन से आर वन में से कितना करंट फ्लो होगा, सेम आई. आर टू में से भी कितना करंट फ्लो होगा, आई, सेम ही होगा. व्हाट इज द पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस द आर वन, आर वन के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस क्या हो जाएगा, सो वी वन, मान लो कि V1 है. R2 के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस क्या हो जाएगा, मान लो कि V2 है.
So what is this total potential? This V is applied across AB and V1 and V2 is also applied across AB. So here the current is same, voltage different, as we know. So current same and voltage difference in case of series resistance. So use the total volt, net voltage resistance. So V is equal to V1 plus V2. V is equal to what? V1 plus V2. तो आप इस सेकेंड सर्किट में देखोगे तो V क्या होगा, इसमें से I करंट जा रहा है तो इसके अक्रॉस कितना वोल्टेज है? V is equal to IR, यही है ना IR. तो V is equal to क्या रखना है? I into R equivalence. So I into R equivalence is equal to V1 means what? दस कर वोल्टेज अक्रॉस R1 कितना करंट है I, कितना रेजिस्टेंस है R1, तो उसका आंसर होगा I into R1, है ना. V1 means what? I into R1. V2 means what? I into R2. So plus I into R2. So I cancel out और R equivalence means what? R series. So आंसर आ गया R series is equal to R1 plus R2. So this is the net resistance across this AB in case of series connection. Okay, if you have n resistance connected in series, then what? So for n resistance, अगर आपने ऐसे n resistance connect किए तो फिर R series is equal to R1 plus R2 plus R3 plus 2 plus Rn, जितने भी resistance है उसका sum कर दो. अगर सभी रेजिस्टेंस सेम है तो फिर तो यहां पे एक और नोट्स लिख देते फॉर एन सेम रेजिस्टेंस मींस आइडेंटिकल रेजिस्टेंस एन आइडेंटिकल रेजिस्टेंस तो आंसर क्या हो जाएगा देखो फॉर एन आइडेंटिकल रेजिस्टेंस आर वन इज इक्वल टू आर टू इज इक्वल टू आर थ्री इज इक्वल टू आर एन आप इसको आर मान के चलो आपने इसको क्या लिया R तो फिर सभी जगह पर R प्लस R प्लस R अप टू n टाइम्स आपने n टाइम्स उसका समेशन किया तो टोटल कितना हो जाएगा nR हो जाएगा तो फिर R सीरीज क्या हो जाएगा इस केस में सो R सीरीज इज इक्वल टू nR आपको ये याद रखना है ठीक है क्योंकि काफ़ी सारी सर्किट होती है उसमें ये इक्वेशन डायरेक्टली यूज कर सकते हैं तो फॉर n आइडेंटिकल रेजिस्टेंस दिस ऑल आर आर सेम देन आर एस इज इक्वल टू nR डू यू अंडरस्टैंड सो बाय दिस वे वी जस्ट गेटिंग दिस आंसर ओके लेट्स कम टू दिस नेक्स्ट वन इन केस ऑफ पैरेलल कनेक्शन सो पैरेलल कनेक्शन सपोज दिस टाइप ऑफ रेजिस्टेंस आर गिवन टू अस आर वन आर टू आर थ्री नाउ कंसिडर दिस इक्विवेलेंस दिस होल नेटवर्क इज रिप्लेस्ड बाय ओनली सिंगल नेटवर्क दिस पॉइंट इज ए दिस पॉइंट इज बी दिस होल नेटवर्क इज रिप्लेस्ड बाय वन सिंगल रेजिस्टेंस विच इज कॉल्ड सपोज आर पी पैरेलल के लिए पी लिया तो इस केस में आप मान लो कि आर इक्विवेलेंस क्या है आर पी है तो आपको फाइन क्या करना है आर पी ही फाइन करना है ठीक है तो ए बी के अक्रॉस कितना वोल्टेज अप्लाई किया है वी तो यहाँ पे आप वोल्टेज रख दो वी उससे इस करंट में कोई चेंज नहीं होना चाहिए मान लो कि यहाँ पे कितना करंट फ्लो हो रहा है आई तो यहाँ पे भी कितना करंट फ्लो होना चाहिए आई सेम फ्लो होना चाहिए ठीक है चलो ये आई कितनी ब्रांच में डिवाइड हो रहा है वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स कितनी भी हो सकती है हम जनरल इक्वेशन भी बाद में लेंगे ठीक है तो यहाँ पे मान लो आई वन है यहाँ पे मान लो आई टू है यहाँ पे मान लो आई थ्री है ठीक है तो करंट डिफरेंट होगा लेकिन देखो इन दो इस दो पॉइंट से बीच में कितना पोटेंशियल है वी तो मतलब अक्रॉस ए बी वी पोटेंशियल अप्लाई किया तो आर वन भी अक्रॉस ए बी है आर टू भी अक्रॉस ए बी है आर थ्री भी अक्रॉस ए बी है तो सभी का पोटेंशियल तो सेम ही रहेगा तो इस केस में पोटेंशियल सेम रहता है तो क्या चेंज होता है करंट चेंज होता है देखो आई वन आई टू आई थ्री सो इन दिस केस लाइक हियर वोल्टेज सेम एंड करंट डिफरेंट अगर आप इस इक्वेशन का यूज करके चलते हो तो यहां पे टोटल आई कितना हो जाएगा सो आई इज इक्वल टू आई वन प्लस आई टू प्लस आई थ्री ऐसा हो जाएगा सो यहां पे आई करंट फ्लो हो रहा है वी रेजिस्टेंस है आर इक्विवेलेंस सॉरी वी पोटेंशियल है आर इक्विवेलेंस रेजिस्टेंस है तो फिर ओहम्स लॉ का यूज करो वी इज इक्वल टू आई आर V इज इक्वल टू क्या होता है आई आर तो उसमें I इज इक्वल टू क्या होता है V अपॉन R मतलब जहां पे भी I है उस सभी जगह पे V अपॉन R रख दो तो यहां पे I है तो V अपॉन R तो V अपॉन R P आ जाएगा तो यहां पे रख दो
वी अपॉन आर पैरेलल है ना, आर इक्विवेलेंस इज इक्वल टू आई वन। तो आई वन जो है वहां पे पोटेंशियल तो वी ही है लेकिन रेजिस्टेंस कितना है, आर वन है। तो आई वन की जगह पे क्या आएगा, वी अपॉन आर वन। ओके आई टू, तो जहां पे आई टू है तो पोटेंशियल तो वी ही है लेकिन रेजिस्टेंस आर टू है, तो उसका आंसर होगा वी अपॉन आर टू। प्लस आर थ्री में आई थ्री है रेजिस्टेंस आर थ्री एंड द पोटेंशियल इज वी, तो वी अपॉन आर थ्री। वी कैंसल आउट, सो वन अपॉन आर पैरेलल इज इक्वल टू वन अपॉन आर वन प्लस वन अपॉन आर टू प्लस वन अपॉन आर थ्री, दिस इज अवर आंसर। ओके एग्जैक्टली सेम फॉर एन रेजिस्टेंस, अगर आप इसका इक्वेशन लिखना चाहते हो तो फॉर एन रेजिस्टेंस आप ऐसे इक्वेशन लिख सकते हो, वन अपॉन आर पैरेलल इज इक्वल टू वन अपॉन आर वन प्लस वन अपॉन आर टू प्लस वन अपॉन आर थ्री प्लस टू प्लस वन अपॉन आर एन। ओके सो दिस इज योर नेट रेजिस्टेंस। अगर ये सभी सेम हुए तो फॉर एन आइडेंटिकल रेजिस्टेंस, तो इसका भी इक्वेशन एडिशनल में लिख देते हैं, फॉर एन आइडेंटिकल रेजिस्टेंस इसका इक्वेशन क्या होगा, वन अपॉन आर पैरेलल इज इक्वल, देखो वन अपॉन आर प्लस वन अपॉन आर प्लस वन अपॉन आर, ऐसे एन टाइम होगा तो मतलब ये क्या हो जाएगा, एन अपॉन आर हो जाएगा, सभी सेम रखे मतलब सभी रेजिस्टेंस आर ऐसा मान के चलो। तो इसमें से आर पी फाइंड करो, तो आंसर क्या होगा, आर पी इज इक्वल टू आर अपॉन एन, आर पी इज इक्वल टू वॉट आर अपॉन एन। तो यहाँ पे रेजिस्टेंस एन आर हुआ, यहाँ पे रेजिस्टेंस आर आर अपॉन एन हुआ, सो वॉट इज द मीनिंग ऑफ दिस वन। In case of series resistance, the equivalence resistance is higher than the summation of the all, and this parallel resistance is the smallest one, whatever the given to you. Okay? मतलब series resistance आप find करते हो तो उसकी value जो जितने भी resistance है उससे ज़्यादा होगी, और अगर parallel resistance की बात करो तो जितने भी resistance है उसकी value उससे कम होगी। अगर आपने इस पैरेलल में यहाँ पे कनेक्ट किया 1 ओम 2 ओम 3 ओम, तो RP की वैल्यू सबसे इसमें स्मॉल स्मॉल कौन सा लिया, 1 लिया, तो उसकी 1 से भी कम होगी। लेकिन आपने यहाँ पे कनेक्ट किया 1 ओम 2 ओम 3 ओम, तो हाँ लार्जेस्ट कौन सी वैल्यू, 3 ओम है, तो इसकी रेजिस्टेंस की वैल्यू 3 से भी ज़्यादा होगी। सो इन केस ऑफ सीरीज रेजिस्टेंस द इक्विवेलेंस रेजिस्टेंस इज द हाइएस्ट ऑफ द गिवन वन, उससे भी ज़्यादा होगा, और यहाँ पे दैट स्मॉलर देन द स्मॉलेस्ट वन, मतलब जो भी स्मॉलेस्ट है उससे भी स्मॉल होगी उसकी वैल्यू। तो आपको ये नोट्स याद रखने हैं, ठीक है। और यहाँ पे वन स्पेशल एक इक्वेशन लिखना है जो आपको याद रखना है, सो वन स्पेशल इक्वेशन फॉर टू रेजिस्टेंस, फॉर टू, अगर आपके पास टू ही रेजिस्टेंस है तो फिर पैरेलल में क्या होगा, देखो वन अपॉन आर पैरेलल इज इक्वल टू वन अपॉन आर वन प्लस वन अपॉन आर टू, इसकी सिंप्लीफिकेशन करो तो आंसर क्या आएगा, आर वन प्लस आर टू, आर वन प्लस आर टू अपॉन आर वन आर टू, एक इसकी जगह पे आया वन अपॉन आर पैरेलल। तो इसमें से आप पैरेलल को काउंट करो तो इसका रेसिप्रोकल होगा, क्योंकि ये तो वन अपॉन आर पैरेलल है ना, तो इसका रेसिप्रोकल करो तो आंसर क्या होगा, आर वन आर टू अपॉन आर वन प्लस आर टू। मतलब पैरेलल में अगर दो ही रेजिस्टेंस है तो आप डायरेक्टली ये इक्वेशन यूज करना है, बाकी सब के लिए ये इक्वेशन यूज करना है। लेकिन एक इक्वेशन मतलब प्रॉब्लम में मोस्ट ऑफ द केस टू रेजिस्टेंस हमको देते ही है, इसलिए एक इक्वेशन डायरेक्टली यूज करना है आपके। पैरेलल में अगर टू रेजिस्टेंस है तो इक्विवेलेंस रेजिस्टेंस क्या होगा, आर वन आर टू अपॉन आर वन प्लस आर टू, मतलब सिंप्लीफाई करके याद रख लो। क्लियर है सबको? तो इस तरह से आप पैरेलल का भी रेजिस्टेंस फाइंड कर सकते हो, सीरीज का भी रेजिस्टेंस फाइंड कर सकते हो। काफ़ी टाइम ऐसे भी क्वेश्चन आते हैं, आर एस इंटू आर पी क्या होता है, तो यहाँ क्योंकि एक एस में एन आर है, एक एस में आर अपॉन एन है, तो एन कैंसिल हो जाए, आर एस अपॉन आर पी हो जाएगा, आर एस इंटू आर पी हो जाएगा आर स्क्वायर, आर एस इंटू आर पी क्या हो जाएगा आर स्क्वायर, ठीक है। उसका रेशियो भी पूछते हैं, तो इस केस में ये मिनिमम हुआ और ये मैक्सिमम, याद रखना सीरीज में मैक्सिमम रेजिस्टेंस इक्विवेलेंस मिलता है, इसमें मिनिमम मिलता है। ओके तो कभी भी आप कोई भी कॉम्बिनेशन करते हो तो पैरेलल में आपको जो भी इक्विवेलेंस रेजिस्टेंस मिलता है वो कैसा रहता है, मिनिमम, और सीरीज में आपको जो भी इक्विवेलेंस रेजिस्टेंस रहता है वो कैसा होता है,
मैक्सिमम, ठीक है। तो आपको ये भी याद रखना है कि सीरीज में आपको जो भी इक्विवेलेंस रेजिस्टेंस मिलेगा और मैक्सिमम होगा जितने भी रेजिस्टेंस आपके पास है उसमें, ओके। और जब पैरेलल में होगा वो जितने भी रेजिस्टेंस है उसमें मिनिमम रहेगा। तो ये मिनिमम रेजिस्टेंस है या मैक्सिमम रेजिस्टेंस, तो पूरी थ्योरी आपकी बुक्स में नोट कर लो।